हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। आई होप आप सब ठीक ही होंगे। तो दोस्तों, आज हमारा शो है जयपुर में। आज टीम ड्रामेबाज परफॉर्म करने आई है जयपुर। तो मैं जयपुर में ही हूँ अभी। मैंने रास्ते का ऐसा कोई शूट वगैरह नहीं किया। आज मैं आपको दिखाऊंगा अपना साउंड चेक। तो हम लोग बस थोड़ी देर में निकल ही रहे हैं साउंड चेक करने के लिए, क्योंकि आज हमारे पास काफ़ी समय है साउंड चेक करने के लिए, काफ़ी टाइम है। तो चलते हैं फिर, आपको दिखाता हूँ अपना साउंड चेक। आज बने रहिए। ओके, तो दोस्तों अब हम जा रहे हैं अपने साउंड चेक के लिए। मैं आ गया हूँ नीचे। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये देखो ये गाड़ी खड़ी है, इसमें बैठ के हमें जाना है जो आज का हमारा वेन्यू है। तो चलिए चलते हैं फिर आज के वेन्यू पर और देखते हैं आज का साउंड चेक कैसा होता है। हेलो गाइस, कैसे आप लोग। हेलो। ये देखो गाइस, ये है आज का हमारा वेन्यू। बहुत ही अद्भुत, बहुत ही मस्त वेन्यू आज का हमारा। आपको मज़ा आ जाएगा स्टेज देखकर। देखो मैं आपको स्टेज के पास लेके चलता हूँ अभी। ये बहुत मस्ती कर रहे हैं यहाँ पर। ये देखो, हस्ती की मस्ती। किसकी मस्ती। हस्ती की मस्ती। मैं हस्ती का मस्ती ब्रो। क्या बोल रहा हस्ती हूँ। की मस्ती। बंटा है बंटा है। मस्ती की हस्ती। मैं बस्ती का हस्ती ब्रो। मैं हस्ती हूँ मस्ती हूँ, सबके दिलों में मस्ती। अच्छा। हाँ, ये कर लो पहले। तो दोस्तों हमारा साउंड चेक हो चुका है ख़त्म, जो कि बहुत बड़ा था, लेकिन मैं इसको शॉर्ट में कैप्चर किया है। तो गाइस, मज़ा आया साउंड चेक करके। बहुत मजा आया। तो अभी हम लोग जा रहे हैं अपने होटल वापस, और हम लोग रेडी होंगे और रेडी होकर के दोबारा यहाँ पर आएंगे और फिर आपको दिखाएंगे शो। जेनिया, हाउ वाज द साउंड चेक। Follow Gaurav. गौरव बेनवाल। Subscribe Gaurav and make like and comment. वाह वाह जेनिया, थैंक यू सो मच। गाइस सुन लेना इनकी थोड़ी सी। चलिए बाय।